Okay, so yesterday we finished this question. Next question. So this is the next question. Start writing the question. Copy the full question. ओके नाउ क्या कह दिया है फर्स्ट रिएक्शन इज इन इक्विलिब्रियम ऑलरेडी रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे है ऐसा कहा गया है यानी टी इज इक्वल टू जीरो वैसा नहीं ऑलरेडी रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे ही है एंड एट इक्विलिब्रियम देयर आर टू मोल्स ऑफ PCl5 वन मोल ऑफ PCl3 एंड वन मोल ऑफ Cl2 Already we know that at equilibrium there are two moles of PCl5, one mole of PCl3, and one mole of Cl2. Already we know this. जब already equilibrium के बारे में information दिया हो, तो क्या कर सकते हैं? यहाँ से क्या निकाल सकते हैं? Kc. Very good. Equilibrium के बारे में information जब देके रखी है, तो we can find out Kc because volume of the vessel is 1 liter. So we can do this. So Kc का वैल्यू निकाल लेंगे. Kc का वैल्यू विल फाइंड आउट. T is equal to TeQ. That means at equilibrium. So we can get the value of Kc. What is the value of Kc? Could be values of moles per liter. 1/2. Yes, 1 upon 2 is the value of Kc, 0.5. So this is the first part that we have successfully completed. Now next part. If 3 moles of chlorine are introduced inside the vessel, what will be the new concentration of PCl3? Okay, they're making some change. That means I'm introducing 3 moles of chlorine gas. Main kuch dal raha hoon abhi. Matlab I'm disturbing the equilibrium. Disturbing the equilibrium ka matlab kya hai? Already equilibrium tha, lekin maine us waqt kuch add kiya hai. Yani I'm disturbing the equilibrium. How am I disturbing the equilibrium? I'm adding 3 moles of chlorine. When I'm adding 3 moles of chlorine, then what is going to happen? So, if you look at the reaction, this is the reaction. Matlab kya? Chlorine aapke product side pe hai, yani RHS pe hai, right hand side pe hai. Jab hume already pehle ye pata hai, aur agar extra chlorine dala ja raha hai, extra chlorine agar dala ja raha hai, right? तो क्या होना चाहिए रिएक्शन पीछे की ओर जाना चाहिए कि आगे की ओर जाना चाहिए बिकॉज़ यू आर डिस्टर्बिंग द इक्विलिब्रियम सो व्हेन यू आर पीछे की ओर या करेक्ट व्हेन यू आर एडिंग सम मोल्स ऑफ क्लोरीन गैस मतलब ऑलरेडी इक्विलिब्रियम तक है ये रिएक्शन लेकिन इक्विलिब्रियम पे आप डिस्टर्ब कर रहे हो उस इक्विलिब्रियम को बाय एडिंग सम मोल्स ऑफ क्लोरीन
And since you're adding some moles of chlorine, this reaction will start going in the backward direction. तो क्लोरीन का जो नया कॉन्सेंट्रेशन है वो मैं निकाल सकता हूँ. When 3 moles of chlorine are introduced into the vessel, तो उस वक्त जब डाला है तब 4 moles per liter of chlorine है. लेकिन ये 4 moles per liter जो है क्लोरीन का कॉन्सेंट्रेशन, ये सिर्फ तब उस इंस्टेंट पे है जिस इंस्टेंट पे मैंने 3 moles of chlorine ऐड किया. इट इज ओनली एट अ पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम. Which instant of time am I talking of? I am talking of that instant at which I have added 3 moles of chlorine. This is tab ke liye chlorine ka concentration 4 moles per liter hai. Okay, jab maine dale hai na 3 moles of chlorine, to immediately us waqt at that particular instant 4 moles per liter is the value of concentration of chlorine. और उस वक्त PCl3 के कॉन्सेंट्रेशन 1 मोल पर लीटर है और PCl5 का 2 मोल्स पर लीटर है, क्योंकि उनमें कोई चेंजेस मैंने नहीं किए हैं. मैंने सिर्फ क्लोरीन डाला है, मैंने और कुछ ऐड किया नहीं है. तो मैं ये जो कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे लिखे हैं मैंने, दिस डिनोट कॉन्सेंट्रेशन एट दैट इंस्टेंट व्हेन यू ऐड 3 मोल्स ऑफ क्लोरीन. जब जस्ट डाला है तुमने 3 मोल्स ऑफ क्लोरीन, तब की बात है ये. उसके बाद ये रिएक्शन होता जाएगा, क्योंकि तुमने क्लोरीन अगर डाला है तो रिएक्शन तो पीछे की ओर मूव करना चाहिए, तो रिएक्शन पीछे की ओर मूव करेगा. तो अगर रिएक्शन पीछे की ओर मूव करेगा तो वापस वो इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा. आई रिपीट, व्हेन यू मेक सम चेंज, व्हेन यू इंट्रोड्यूस सम चेंज एट इक्विलिब्रियम, देन अगेन द सिस्टम एडजस्ट्स इटसेल्फ टू अचीव अ न्यू इक्विलिब्रियम. सो व्हेन 3 मोल्स ऑफ क्लोरीन आर इंट्रोड्यूस्ड इनटू द वेसल, उसके कुछ वक्त बाद वापस इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो जाएगा. किसी भी रिएक्शन का वो नेचर है, उसकी फितरत वही है, दैट इट विल एडजस्ट टू द चेंज दैट यू हैव इंट्रोड्यूस्ड एंड इट विल अचीव अ न्यू स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. सो व्हेन 3 मोल्स ऑफ क्लोरीन आर इंट्रोड्यूस्ड इनटू द वेसल इनिशियली, दैट इज द मोमेंट टू इंट्रोड्यूस 3 मोल्स ऑफ क्लोरीन एट दैट इंस्टेंट ऑफ टाइम, दीस आर द कॉन्सेंट्रेशंस ऑफ स्पीशीज. बट आफ्टर सम टाइम, इवेंचुअली, दैट इज आफ्टर सम टाइम, this reaction will again achieve equilibrium, because reaction ka ye nature hai ki aap usko agar disturb karte ho equilibrium pe to wapas wo ek naya equilibrium achieve kar leta hai, lekin wo equilibrium pe jayega hi jayega, uski jo manzil hai wo equilibrium tak pahunchne ki hai. So I can say is waqt jab maine chlorine introduce kiya hai, QC is the new value of reaction quotient at that instant and that comes out to be 2, right? तो अगर मैं QC निकालूं और KC के साथ कंपेयर करूं, तो QC और KC को कंपेयर करके हम लोग ये बोल सकते हैं कि रिएक्शन पीछे की ओर जाएगा या आगे की ओर जाएगा. QC का वैल्यू इज 2, KC का वैल्यू इज हाफ. सो KC एंड QC को अगर आप कंपेयर करोगे तो QC इज ग्रेटर देन KC. सो इफ QC इज ग्रेटर देन KC, व्हाट शुड हैपन? यस, व्हाट शुड हैपन इफ QC इज ग्रेटर देन KC? बैकवर्ड रिएक्शन. बैकवर्ड रिएक्शन होगा, जो पहले ही मैंने पूछा था, तो पहले भी आंसर यही हुआ था कि बैकवर्ड जाएगा, यानी क्लोरीन अगर मैं ऐड कर रहा हूं तो रिएक्शन पीछे की ओर जाएगा. वो प्रूव हो गया मैथमेटिकली भी कि अगर QC मैंने निकाला तो QC का वैल्यू जो आ रहा है वो 2 आ रहा है, व्हिच इज ग्रेटर देन 1/2, बिकॉज़ KC वाज 1/2. इन ऑर्डर टू रीएडजस्ट, दैट इज इन ऑर्डर टू रीएस्टैब्लिश द इक्विलिब्रियम, द रिएक्शन स्टार्ट्स मूविंग इन द बैकवर्ड डायरेक्शन. And we can justify that by saying QC is greater than KC. So QC ka value KC se zyada hone ki wajah se the reaction starts in the backward direction. And now I can say T is equal to 0 and T equal to new equilibrium. Backward ho gaya, iske liye reaction ko reverse kar diya hai maine. Iske liye naya reaction ye ban gaya hai. Purane reaction ko reverse karenge to ye wala reaction aayega. And now I can again write T equal to 0 and T equal to TQ dash. Where T equal to TQ dash corresponds to the new equilibrium achieved after some part of time. So 1 mole or 4 moles kya hai aur 2 moles ho, ye kya hai? Wo us instant ki baat hai jab 3 moles of chlorine dale the, us instant pe chlorine 4 moles hai, us instant pe PCl3 1 mole hai aur us instant pe PCl5 2 moles hai. To us instant pe maine likha hai T equal to 0, और उसके बाद जब रिएक्शन बैकवर्ड होगा और नया इक्विलिब्रियम अचीव होगा, तब ये सब लिखेंगे, अज्यूमिंग दैट x मोल्स ऑफ PCl3 हैव रिएक्टेड एंड हेंस x मोल्स ऑफ Cl2 आल्सो हैव रिएक्टेड, x मोल्स ऑफ PCl5 विल बी फॉर्मड
लेकिन ऑलरेडी पहले से PCl5 के 2 मोल्स थे, दैट इज व्हाई आई हैव रिटन 2 प्लस x मोल्स ऑफ PCl5 एट द न्यू इक्विलिब्रियम. पहले से Cl2 था वो किधर गया? वो है ना टोटल 1 प्लस 3 मिला के 4 कर दिया इसके लिए. अच्छा, इस पे ऐड कर दिया. हां, पहले से भी था ना Cl2 1 मोल. हां, और 3 मोल्स डाले गए हैं, द टोटल 4 हो गया. तो 4 में से अभी x मोल्स रिएक्ट हो रहे हैं वापस. क्यों रिएक्ट होगा? एज आई सेड, वापस नया इक्विलिब्रियम अचीव होना है. तो नए इक्विलिब्रियम किस तरीके से अचीव करेगा? बैकवर्ड रिएक्शन करके. क्यों बैकवर्ड रिएक्शन होगा? बिकॉज QC इज ग्रेटर देन KC. सो सिंस QC इज ग्रेटर देन KC, द बैकवर्ड रिएक्शन विल हैपन हियर. बैकवर्ड रिएक्शन होने का मतलब इमीडिएटली जो पुराना वाला रिएक्शन है उसको रिवर्स करके लिखना है हमें. And so I have written PCl3 plus Cl2 giving PCl5, which is nothing but reverse of the reaction given in the question, which was PCl5 giving PCl3 plus Cl2. अब अगर मैंने रिएक्शन को रिवर्स किया है, what should happen to the equilibrium constant? Reciprocal. Reciprocal, यानी पुराना जो हम लोग ने निकाला था KC का वैल्यू वो कितना था? 1/2 था. वो किस रिएक्शन के लिए था? वो इस वाले रिएक्शन के लिए था जहां पे PCl5 हमारे लिए रिएक्टेंट था. बट फिलहाल जो रिएक्शन लिया गया है, इन दैट पर्टिकुलर रिएक्शन इफ यू चेक, PCl5 इज द प्रोडक्ट फॉर अस एंड हेंस द न्यू वैल्यू ऑफ KC विल बी 2, दैट इज रेसिप्रोकल ऑफ 1/2. सो रेसिप्रोकल ऑफ 1/2 इज 2 एंड दैट इज व्हाट द न्यू वैल्यू ऑफ KC इज. Because I have reversed the reaction. अब मैं इसके लिए expression लिख सकता हूँ KC का. Because हमारे लिए फिलहाल product PCl5 है, तो product का concentration हमेशा numerator में होता है and reactants के concentrations denominator में होते हैं in the expression for KC. And so I can write that expression. So this becomes my expression for KC. If I solve this, I can get the value of x. Let's see what we get. इसको अगर मैं आगे solve करूँगा तो क्या होगा? ऐसा equation आएगा. Which means that I'm obtaining a quadratic equation. Quadratic equation को solve करना पड़ेगा, वो तो आपको पता है. This is my quadratic equation in terms of x. I have to solve this. There will be two roots of the equation because this is a quadratic equation. Yes, how do you solve a quadratic equation? Quadratic formula. What is the formula? X equals to minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a. Exactly. So I'll use that formula. B square is 121 minus 4 into ac is 2mc is 6. So what is the formula for people who have forgotten? I've used this formula. Right. So ax square plus bx plus c, that is a quadratic equation where a is the coefficient of x square, b is the coefficient of x and c is the constant. Iska solve karunga to x ke do values aayenge. Ab dono to sahi sum mein sahi nahi ho sakte, koi ek chunna padega. How do we choose which is the correct value or which is the appropriate value for our question? How do we decide which is our required or desirable or appropriate value for x? यहाँ पे दो values मिल गए. क्या करना है? 4.885 को लो पहले. Check करो original list में जाओ. Yes. वो नहीं हो सकता क्योंकि 4 से छोटा होना चाहिए. Very good. Number of moles can never be negative or zero for any question in chemical equilibrium. Right. Number of moles can never be zero or negative for any species involved in a chemical reaction which has achieved chemical equilibrium. यहाँ पे अगर मैं x के वैल्यू डाल दूँ 1 minus 4 point something, तो obviously ये negative आ जाएगा, which is not possible. Hence x cannot be 4.8. दूसरा वैल्यू हो जाएगा, मतलब 0.615 हो जाएगा. तो x की वैल्यू कौन सी सही होगी? 0.615. यहाँ पे उसका reason mentioned है. करेक्ट. तो कोई भी नेगेटिव वैल्यू नहीं आ सकता है.
इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, moles can never be negative and hence we say that x is equal to 0.615. x को 0.615 डालेंगे तो आ जाएगा अभी moles of PCl3 at equilibrium कितने हैं, moles of PCl3 at equilibrium देखो 1 minus x है, तो 1 minus x है तो डाल दो x का वैल्यू वहां पे 1 minus x है, x is 0.615, so put x as 0.615. 1 minus x is the number of moles of PCl3 at equilibrium. क्लोरीन के मोल्स कितने रहेंगे इक्विलिब्रियम पे, 4 माइनस एक्स, और पीसीएल5 के मोल्स कितने रहेंगे, 2 प्लस एक्स. तो एक्स का वैल्यू डाल देंगे आ जाएगा मोल्स ऑफ पीसीएल3 एट इक्विलिब्रियम इज इक्वल टू 1 माइनस एक्स, पुट द वैल्यू ऑफ एक्स एज 0.615. सिमिलरली आई कैन गेट द न्यू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अदर स्पीशीज राइट. अगर मुझे चाहिए कॉन्सेंट्रेशन ऑफ क्लोरीन तो क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ 4 माइनस एक्स अपॉन 1, एंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पीसीएल5 होगा तो 2 प्लस
हेलो सर। यस सर, आपका माइक बंद था क्या? हाँ हाँ बंद था। ओके, कॉपी हो गया सबका? Okay, I was waiting for you all to finish the task. यहीं पे खत्म कर लो sums. Don't keep sums pending. Okay, next question. Final answer ये है. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉपी करो क्वेश्चन पहले। कॉपी करो पूरा क्वेश्चन पर। क्वेश्चन थोड़ा लंबा है, कॉपी कर लो पहले पूरा क्वेश्चन, आई विल एक्सप्लेन आफ्टर दैट। ये सब देख रखा है, रिएक्शंस आर गिवन टू यू। ओके, कॉपी किया पूरा क्वेश्चन।
copy the full question. All right. अब ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है. क्यों ऐसा? क्योंकि there are two equilibria which are established in the same vessel. एक ही vessel के अंदर दो दो equilibrium के reactions हो रहे हैं. अभी तक हम लोगों ने जितने questions किए हैं सिर्फ एक ही reaction चल रहा था. Only one reaction was happening inside a vessel. अभी दो reactions चल रहे हैं reaction वेसल के अंदर. दो दो रिएक्शन है और दोनों के दो रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अचीव किया है ऐसा क्वेश्चन में बोला गया है. सो 102 ग्राम्स ऑफ NH4HS हैव बीन टेकन इन अ 2 लीटर वेसल एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर एंड आफ्टर सम टाइम द फॉलोइंग टू इक्विलिब्रिया आर एस्टैब्लिश्ड. दोनों के दोनों रिएक्शन इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश कर चुके हैं अपने अपना अपना इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश कर चुका है हर एक रिएक्शन. There are two reactions which have happened, and eventually both of them have achieved equilibrium. अभी क्या बोला गया है कि one mole of the solid has been consumed as the two equilibria are established. मतलब क्या हुआ इसका? जो NH4HS है, solid तो वही species है ना? ऐसा देखा गया है कि one mole of that species has been consumed. Consumed का मतलब होता है reacted. Consumed का मतलब होता है reacted. One mole of NH4HS has reacted overall. ऐसा देखा गया है कि reaction जब equilibrium सब हो चुका है at the end जब दोनों के दोनों reactions equilibrium achieve कर चुके हों तो ऐसा देखा गया है कि one mole of NH4HS has been reacted or consumed. तो ये पता है, एक चीज पता है हमें कि one mole of NH4HS has reacted. Okay? And also it is found that there are 0.75 moles of hydrogen gas. मतलब equilibrium पे, यानी जब equilibrium अचीव हो चुका है, तभी 0.75 moles of H2 gas are there. So we know the number of moles of H2 gas present at equilibrium. Find the equilibrium concentration of NH3. मतलब equilibrium पे NH3 के क्या moles per liter है, वो निकालने हैं हमें. तो हमें बस ये पता है कि हाइड्रोजन का कितना मोल है इक्विलिब्रियम पे. हाइड्रोजन के कितने मोल्स है इक्विलिब्रियम पे? 0.75 मोल्स है हाइड्रोजन के इक्विलिब्रियम पे. और 1 मोल ऑफ NH4HS हैज रिएक्टेड, ये भी पता है हमें. तो ये दो चीजें क्वेश्चन में दे के रखी. और क्या दिया है अपार्ट फ्रॉम दोस टू थिंग्स? यस, वेसल का वॉल्यूम इज गिवन. 2 लीटर्स इज द वॉल्यूम ऑफ द वेसल, दैट आल्सो वी नो. वेरी गुड. नाउ वन मोर थिंग दे हैव गिवन. 102 grams of NH4HS were taken. अब taken का मतलब क्या होता है? मैंने बोला था. What is the meaning of the word taken? What does this denote? मतलब T equals to zero पे जो होता है. Taken, heated, placed, right? Taken, heated, placed, kept, introduced. These all mean the same. क्या मतलब है? ये इंडिकेट करने के लिए, स्टूडेंट को बताने के लिए कि ये T इक्वल टू जीरो पे जो चीज है उसके बारे में बताया जा रहा है. सो 102 ग्राम्स ऑफ NH4HS वर प्रेजेंट एट T इक्वल टू जीरो. बट हम लोग ग्राम्स में काम कर नहीं सकते. हम लोग या तो मोल्स में काम करते हैं या फिर प्रेशर्स में काम करते हैं इस चैप्टर में थ्रू. लेकिन प्रेशर में इसलिए काम नहीं करेंगे बिकॉज क्वेश्चन में आपको ग्राम्स के बारे में दिया गया है, मोल्स के बारे में दिया गया है. तो इसके लिए प्रेशर के बारे में हम लोग सोचेंगे नहीं इस क्वेश्चन में. हम लोग सिर्फ और सिर्फ सोचेंगे इसमें मोल्स के बारे में. प्रेशर के बारे में तब सोचना होता है जब क्वेश्चन में प्रेशर के बारे में कुछ बोला गया हो. बट इन दिस क्वेश्चन इफ यू सी नथिंग हैज बीन मेंशनड अबाउट द प्रेशर ऑफ एनी कंपोनेंट. हेंस वी डोंट थिंक अबाउट प्रेशर्स, वी जस्ट फोकस ऑन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ एवरी स्पीशीज. 102 ग्राम्स को पहले मोल्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा. वी डिवाइड बाय द मोलर मास ऑफ NH4HS. व्हाट इज द मोलर मास ऑफ NH4HS? 35. 51, sorry. Yeah, exactly.
तो मैं 102 को 51 से डिवाइड कर दूंगा, आई हैव 10 2 मोल्स ऑफ NH4 HS. तो चालू करूंगा अगर मैं, तो ऐसा कर सकता हूं NH4HS सॉलिड है, T is equal to 0 पे उसके मोल्स कितने? 2 मोल्स है, because 102 upon 51 is equal to 2, and शुरुआत में कोई प्रोडक्ट था नहीं इसके लिए, 0 0 0 मोल्स ऑफ NH3 एंड 0 मोल्स ऑफ H2S. अब थोड़ा आगे बढ़ो, I'm giving you around 3 to 4 minutes. सोचो थोड़ा क्या करना है, मतलब इसको आगे लेके बढ़ो. अभी मैंने तो already T is equal to 0 भर दिया है. T is equal to 0 भरने है, आपको भरना है T equal to equilibrium, यानी T is equal to TEQ पे क्या क्या values रहेंगे. Right. Use करो इस information को कि 1 mole of the solid has been consumed and at equilibrium there are 0.75 moles of hydrogen gas. ये use करो ये वाले data. और एक बात मैं बताऊंगा, देखो ये जो NH3 है, ये NH3 दोनों reactions में present है. I repeat, if you look at these two reactions, you will see that there is one common component and that is NH3. Common component का मतलब ये होता है कि जो दोनों reactions में present हो, यहाँ पे NH3 first reaction में भी है, वो second reaction में भी है. यानी NH3 is my common component. अगर कोई common component होता है किसी भी system के अंदर, तो ये आपको याद रखना है कि उसका जो number of moles रहेगा at equilibrium, वो कॉमन रहेगा, यानी वो सेम रहेगा दोनों के दोनों रिएक्शंस के लिए. आई रिपीट, जब भी कोई कॉमन कंपोनेंट प्रेजेंट हो दो रिएक्शंस में, तो उसके जो नंबर ऑफ मोल्स का वैल्यू है, द नंबर ऑफ मोल्स एट इक्विलिब्रियम फॉर दैट पर्टिकुलर कंपोनेंट इज गोइंग टू बी सेम फॉर बोथ द रिएक्शंस. मतलब ऐसा नहीं है कि फर्स्ट वाले रिएक्शन में आप बोलोगे कि इसके लिए अमोनिया का कॉन्सेंट्रेशन कुछ और सेकंड वाले रिएक्शन के लिए अमोनिया का कॉन्सेंट्रेशन कुछ और. ऐसा पॉसिबल नहीं है. क्यों पॉसिबल नहीं है? इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि दोनों के दोनों रिएक्शंस एक ही वेसल के अंदर हो रहे हैं. तो अल्टीमेटली एक ही अमोनिया जो है वो एक ही स्पीशीज है. ऐसा नहीं है कि वो दो अलग वेसल्स में हो रहा है, एक ही वेसल के अंदर दोनों के दोनों रिएक्शंस टेक प्लेस कर रहे हैं. सो एट द एंड जब इक्विलिब्रियम हो जाएगा, तो जितना अमोनिया बचेगा उसका तो एक ही कोई वैल्यू आएगा ना. ऐसा तो नहीं कि वो दो अलग अलग वैल्यूज आएंगे, तो एक ही वैल्यू आएगा. और वो जो एक वैल्यू है, दैट इज नथिंग बट द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अमोनिया एट इक्विलिब्रियम. उसी को बोलते हैं नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अमोनिया लेफ्ट एट इक्विलिब्रियम. यानी जो अनरिएक्टेड अमोनिया है सेकंड वाले में, सेकंड रिएक्शन में जितना अमोनिया अनरिएक्टेड रहेगा, आई रिपीट, सेकंड रिएक्शन में जितना अमोनिया अनरिएक्टेड रहेगा, वही इज द फाइनल कॉन्सेंट्रेशन, आई मीन फाइनल मोल्स ऑफ अमोनिया एट इक्विलिब्रियम. तो वही वाला कंपोनेंट आप रिएक्शन वन के लिए भी यूज करोगे. ऐसा नहीं कि वो सिर्फ रिएक्शन टू के लिए आप यूज करोगे. जो फाइनल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अमोनिया आएगा, दैट इज गोइंग टू बी सेम फॉर बोथ द रिएक्शंस, बिकॉज़ अमोनिया इज अ कॉमन कंपोनेंट फॉर बोथ द रिएक्शंस. सो जितना अनरिएक्टेड अमाउंट ऑफ अमोनिया रहेगा सेकंड रिएक्शन में, दैट इटसेल्फ इज गोइंग टू बी द फाइनल नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अमोनिया प्रेजेंट एट इक्विलिब्रियम, बट फॉर बोथ रिएक्शंस 1 एंड 2. So using this concept, go ahead and solve the question. I'm giving you 3 to 4 minutes. सर आपने जो बोला सेकंड रिएक्शन में NH3 जितना बचेगा वही फाइनल आंसर होगा.
Okay, let's discuss. Now see, actual solution दिखाने से पहले मैं ऊपर जाता हूं और फिर let's try to assess what is happening. Okay. तो T is equal to 0 by 2 moles. Okay. And T equal to TEQ, yani equilibrium pe. Assuming that X moles of this have reacted, so 2 minus X. That's how it goes. यहाँ पे x moles ऐसा हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? Any doubt so far? Okay. What next? ये अमोनिया जो यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ है ना, वहां से कुछ moles रिएक्ट हो जाएंगे सेकंड रिएक्शन में, so I'll be left with x minus y moles. And here so if y moles of ammonia react, then y upon 2 moles of N2 will be formed. And 3y by 2 moles of hydrogen will be formed. But at the end, jab dono ke dono reactions equilibrium achieve kar chuke ho, right? T equal to TEQ pe, jitna ammonia bachega, that is x minus y moles, वही फाइनल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अमोनिया है, क्योंकि अभी तो बचा उतना ही है. तो यहाँ पे भी मुझे लिखना पड़ेगा x minus y moles, because I told you that जो कंपोनेंट कॉमन रहता है उसका जो फाइनल नंबर ऑफ मोल्स होता है वो दोनों रिएक्शंस में सेम लिखना होता है हमेशा. तो यहाँ पे भी मैं x minus y moles ही लिखूंगा और यहाँ पे भी मैं x minus y moles ही लिखूंगा. ओके, तो ये पूरा ये है मेथड है. नाउ लेट्स सी व्हाट ऑल इज गिवन. ये तो हम लोगों ने अपने तरफ से कर लिया. इट इज फाउंड दैट 1 मोल ऑफ द सॉलिड हैज बीन कंज्यूम्ड, व्हिच मींस NH4HS का 1 मोल रिएक्ट हुआ है. NH4HS का x मोल अज्यूम किया हमने कि x मोल रिएक्ट हुए हैं, मतलब यहां पे x का वैल्यू इज 1, बिकॉज़ 1 मोल ऑफ द सॉलिड हैज बीन कंज्यूम्ड. कंज्यूम्ड का मतलब होता है रिएक्टेड, माइनस साइन के बाद जो होता है वो होता है रिएक्टेड. NH4HS कितना रिएक्ट हुआ है? X मोल्स रिएक्ट हुए हैं, यानी X is equal to 1. And हाइड्रोजन कितना है? 0.75 मोल्स. कितना? 0.75 मोल्स इक्विलिब्रियम पे है, मतलब क्या? ये जो 3y by 2 है, this value is equal to 0.75. तो X का वैल्यू आ गया, 3y by 2 का वैल्यू आ गया. तो 3y by 2 तो क्या? So 3y by 2 is equal to 0.7. यहां से y का वैल्यू आ जाएगा ना, कितना आएगा y का वैल्यू? 0.5. राइट, करेक्ट. तो अमोनिया फाइनल कितना है फिर? 1 - 0.5 = 0.5. ये मोल्स है और लीटर्स बाय 2. बाय 2 बिकॉज़ वेसल का वॉल्यूम भी है. सो फाइनल आंसर ये हो जाएगा. एनीबॉडी हैज एनी डाउट? तो यहाँ पे क्या टेक अवे है हमारा? टेक अवे ये है कि जब कॉमन रहता है कोई कंपोनेंट, जब दो रिएक्शंस में एक ही स्पीशीज रहता है, तो उसका जो फाइनल नंबर ऑफ मोल्स होता है वो दोनों रिएक्शंस में सेम लेना होता है, बिकॉज दैट इटसेल्फ इज द फाइनल वैल्यू. तो देखते हैं, यही मैंने यहाँ पे नीट वे में समझाया है जो ऊपर लिखा था अभी रेड में.
and then concentration of ammonia at equilibrium gases. Yeah, jagah final par. Okay. तो जिन लोगों ने सॉल्व नहीं किया था वो भी लिख लो पूरा यहाँ से फिनिश इट. ओके कॉपी कर लिया यहाँ तक. तो हाइड्रोजन के मोल्स कितने हैं? 3x upon 2. 3x by 2 is the number of moles of hydrogen. और वो क्वेश्चन में दिया भी है कि वो number of moles of hydrogen is 0.75. ओके प्यासा है यह सब. तो यहाँ पे क्या है ये वन क्या है वन इज द मोल्स ऑफ सॉलिड कंज्यूम्ड एंड अगर वन मोल इसका रिएक्ट होगा तो इसका वन मोल बनेगा. इसके लिए यहाँ पे वन लिखा था. एच यू एस का भी वन मोल बनेगा तो स्ट्रेस के नीचे भी वन लिखा है राइट. और फिर जो वन मोल बनेगा एनएच3 का उस वन मोल में से यहाँ पे मैंने माना है कि x मोल्स ऑफ अमोनिया आर रिएक्टिंग इन दिस रिएक्शन.
तो फाइनल कॉन्सेंट्रेशन अमोनिया का 1 माइनस एक्स मोल्स हो गया, इसके लिए यहाँ पर भी 1 माइनस एक्स मोल्स लिखा है। ओके any doubt anybody has on this particular question? clear hai sabko? okay next question, ab next question ki or badhte hain. This is the next question. Copy karo question pehle. Copy the question. Yes, copy the question. Your reaction is x2 given 2x. What is the meaning of at the start? ये इसका मतलब क्या है? T equals to zero. Yes, this means T is equal to zero पे क्या हो रहा है? T मतलब time, so T equal to zero. All right, copy करो. There is one mole of x2 only. And the number of moles of x formed at equilibrium is beta. The symbol use kiya hai ki beta. The total pressure is 2 bar, मतलब क्या? Pressure at equilibrium is 2 bar. Find Kp in terms of beta. ये पहला पार्ट है क्वेश्चन का, कि आपको Kp का वैल्यू निकालना है in terms of beta. Second thing is that can beta be equal to 0.7 moles? Justify. ये दो parts है, मतलब पहले निकालना है Kp और फिर बोलना है कि can beta be equal to 0.7 moles? Justify. और क्या दिया है क्वेश्चन में? ये दिया है और एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, डेल्टा जी नॉट फॉर द अबव रिएक्शन इज पॉजिटिव, ऐसा भी दिया है. डेल्टा जी नॉट फॉर द अबव रिएक्शन इज पॉजिटिव. अबव रिएक्शन का मतलब क्या? हमेशा फॉरवर्ड डायरेक्शन की बात कर रहे हैं. इफ दे से डेल्टा जी नॉट फॉर द अबव रिएक्शन इज पॉजिटिव, मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन, फॉरवर्ड डायरेक्शन के लिए डेल्टा जी नॉट इज पॉजिटिव. तो ये सब देखे रखा है. सो टेल मी हाउ डू वी स्टार्ट? यस, हाउ डू वी स्टार्ट? कैसे चालू करना है इसको?
केसी का इक्वेशन लिखेंगे, केसी नहीं केपी, केपी बोला है ना अभी, हाँ सॉरी प्रेशर है, हाँ केपी केपी। बेबी याद रखो ये चीज, कभी भी अगर क्वेश्चन में प्रेशर के बारे में डेटा दिया है तो वी हैव टू यूज के। पहले रिएक्शन लिखना पड़ेगा, रिएक्शन में ये x2 गिवन 2x वाला रिएक्शन फॉरवर्ड वाला, एंड at t equal to 0 there is 1 mole of x2, ये भी बोला है, तो ऐसा हो जाएगा। यस और नो, यहां तक क्लियर है सबको? t is equal to 0 पे 1 mole क्वेश्चन में बोला है 1 mole of x2 is present initially. I have assumed that x moles of x2 have reacted. If x moles of x2 have reacted, then 2x moles of x will be formed. 2x moles of this will be formed. तो ये वाला पार्ट हो गया। अभी क्वेश्चन में दिया है कि बीटा इज द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ एक्स फॉर्म्ड, बीटा यहां पे दिया है ना, द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ एक्स फॉर्म्ड एट इक्विलिब्रियम इज बीटा। तो बीटा क्या है, मतलब 2x इज इक्वल टू बीटा, तो x इज इक्वल टू बीटा अपॉन 2, ऐसे लिख सकते हम लोग। तो बीटा के टर्म्स में काम करना पड़ेगा ना, क्योंकि क्वेश्चन में बीटा लेके रखा है, तो हम लोग फिर बीटा के टर्म्स में काम करेंगे। So, 2x moles जो है, this is nothing but the moles of this component formed. और question में दिया है कि moles of this component formed is equal to beta. यहाँ से आ गया x is equal to beta upon 2. अभी kp निकालेंगे, question में kp निकालने बोला है, but kp के लिए we need partial pressure. Partial pressure is what? Mole fraction into total pressure. ये हमारा total pressure है, question में देके रखा है, total pressure is equal to 2 bar. एंड मोल फ्रैक्शन क्या होता है, मोल्स अपॉन टोटल नंबर ऑफ मोल्स। x2 के कितने मोल्स है, 1 माइनस x मोल्स है, तो 1 माइनस x हो गए मोल्स ऑफ x2। टोटल मोल्स कितने हैं इक्विलिब्रियम पे, 1 माइनस x प्लस 2x, दिस इज द वैल्यू ऑफ टोटल नंबर ऑफ मोल्स। ये क्या है, टोटल मोल्स, राइट, टोटल मोल्स इज इक्वल टू दिस। तो मोल्स ऑफ x2 अपॉन टोटल मोल्स गिव्स मी द मोल फ्रैक्शन ऑफ x2, एंड मोल फ्रैक्शन मल्टीप्लाइड बाय टोटल प्रेशर इज पार्शियल प्रेशर। तो यहां से मोल फ्रैक्शन मल्टीप्लाइड बाय टोटल प्रेशर इज इक्वल टू पार्शियल प्रेशर ऑफ x2, और x इज नथिंग बट बीटा अपॉन 2, डाल दो बीटा अपॉन 2 x के बदले, कैसा आ जाएगा, बार में आएगा प्रेशर का वैल्यू, बिकॉज टोटल प्रेशर इज गिवन इन बार, so the partial pressure will also be in bar. Okay. Likewise, I can calculate the value of partial pressure for this species, that is capital X. Kya hoga partial pressure of capital X? Mole fraction into total pressure. So again, this is the total pressure. Mole fraction kitna hoga? Moles upon total moles. Moles of capital X is nothing but equal to 2X. So 2X is the moles. Total moles is 1 plus x. 2x upon 1 plus x is the mole fraction of x. Mole fraction is multiplied by total pressure to get the partial pressure. And beta is nothing but beta is equal to 2x. So x is beta upon 2. So x ke badle mein main beta upon 2 dal dunga. So aisa aa jayega fir beta ke terms mein. तो पार्शियल प्रेशर्स जितने हैं, यानी दो स्पीशीज के पार्शियल प्रेशर्स हमें बीटा के टर्म्स में मिल गए। नाउ आई कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ केपी। तो केपी का एक्सप्रेशन क्या रहेगा, केपी विल बी इक्वल टू, बोलो क्या रहेगा केपी का एक्सप्रेशन, टू माइनस बीटा अपॉन, वैसे नहीं, हाँ हाँ मतलब अच्छा हाँ पहले
ऊपर x वाले का रहेगा पार्शियल प्रेशर ऑफ x पार्शियल प्रेशर ऑफ x टू द पावर मैंने लिखेंगे 2 या करेक्ट अपॉन पार्शियल प्रेशर ऑफ x2 या दिस इज गोइंग टू बी द एक्सप्रेशन फॉर kp नाउ आई कैन सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज व्हिच आई हैव फाउंड आउट अभी सब्स्टिट्यूट करेंगे वैल्यूज को क्या वैल्यूज ये वैल्यूज ये एक वैल्यू है पार्शियल प्रेशर का किसका है ये x2 का है राइट और ये x का है तो डाल दो तो kp का एक्सप्रेशन में इफ आई पुट द पार्शियल प्रेशर्स इन टर्म्स ऑफ बीटा व्हिच आई फाउंड आउट जस्ट अबव तो ऐसा मिलेगा फिर इसको आगे सॉल्व करोगे तो ऐसा मिलेगा Okay, this is the expression for kp in terms of beta. ये आ जाएगा beta के terms में. तो ये पहला जो question का part था वो खत्म हुआ. अगला देखते हैं. अगला क्या पूछा है? अगला और एक part इसी question के अंदर. They have asked us to justify. क्या justification पूछा है इन्होंने question के अंदर? Can beta be equal to 0.7 moles? Justify. ये बोला है. This is the second part of the question. And they have given this. ये भी एक डेटा है जो अभी तक यूज़ नहीं किया है हम लोगों ने ये दे के रखा है. Can beta be equal to 0.7 moles? Justify. That is the second part of the question. And given में क्या है delta G naught for the above reaction is positive. ये दे के रखा है. Above reaction मतलब क्या? ये वाला reaction. This reaction. Forward one. तो बीटा का वैल्यू 0.7 मोल्स हो सकता है क्या ये पूछा है तो लेट्स सी इफ बीटा इज इक्वल टू 0.7 देन केपी का वैल्यू क्या आएगा ये देखते हैं पहले तो अगर मैंने बीटा को 0.7 डाला तो केपी का वैल्यू क्या रहे ऐसा आएगा कुछ बीटा का वैल्यू 0.7 डालूंगा तो दिस इज एक्सप्रेशन फॉर केपी सो बीटा का वैल्यू 0.7 डालो तो क्या आएगा 8 इनटू बीटा स्क्वायर अपॉन 4 माइनस बीटा स्क्वायर तो 8 इनटू 0.7 इनटू 0.7 अपॉन 4 माइनस 0.49 ऐसा आएगा कि नहीं आएगा करेक्ट इसको अगर आगे सॉल्व करेंगे तो क्या होगा इसका वैल्यू कुछ आएगा ऐसा आएगा एंड सडनली इफ यू सी दिस इज ग्रेटर देन 1 3.92 अपॉन 3.51 विल बी ग्रेटर देन 1 बिकॉज़ द न्यूमरेटर इज लार्जर देन द डिनोमिनेटर तो वही लिखा है मैंने यहां पे कि केपी का जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन 1 आ रहा है द वैल्यू ऑफ केपी इज ग्रेटर देन 1 नाउ व्हाट नेक्स्ट नाउ डेल्टा जी नॉट का हमें एक्सप्रेशन थर्मोडायनामिक्स के पता है कि डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के वेयर के इज द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और अगर रिएक्शन में गैसेस इन्वॉल्वड है तो हम लोग केपी लेते हैं इस वाले पर्टिकुलर रिएक्शन एक्सप्रेशन में डेल्टा जी नॉट का जो एक्सप्रेशन है ना डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के दिस वी हैव डन इन थर्मोडायनामिक्स ये जो एक्सप्रेशन फॉर्मूला है यहाँ पे जो के है ना ये केपी होता है If gases are present in reaction, so if gases are present, then this K is equal to KP. Okay, now let's put the value. Question में ये दिया है कि delta G not positive है. यहाँ पे दिया है कि डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव है
अगर डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव है, that means minus RT ln KP is positive because delta G naught is equal to minus RT ln KP. So minus RT ln KP is positive value. और अगर minus RT ln KP positive value है, then comment on the value of this. Comment on ln KP. ln KP क्या होगा फिर? Negative. Yes. अगर minus RT ln KP positive है, तो ln KP is negative. Now if ln of x is negative, इसका मतलब क्या है? फिर x क्या है? x belongs to 0 से 1 के बीच में. हाँ, मतलब x is less than 1. x is less than 1 ना इसका मतलब. अगर इसमें भी इसको डाउट हो रहा है तो ऐसे समझ लो. कैसे समझ लेंगे इसको? ऐसे समझ लेंगे. ओके. माइनस आर टी एल एंड के पी इज पॉजिटिव. पॉजिटिव मीन्स ग्रेटर देन जीरो. तो यहाँ पे इसके लिए ऐसा लिखा है, आर टी को डिवाइड कर दो दोनों तरफ आर टी से, तो माइनस एल एंड के पी ग्रेटर देन जीरो, व्हिच मीन्स एल एंड के पी इज लेस देन जीरो. एल एंड के पी को आई कैन राइट 2.303 लॉग के पी टू द बेस 10, ऐसे लिख सकते हैं, बिकॉज वी नो दैट एल एन एक्स इज इक्वल टू 2.303 लॉग एक्स. So ln x is equal to 2.303 log x. So 2.303 log kp is less than 0. Now divide both sides by 2.303. You are left with this. Log kp to the base 10 is less than 0, which means kp is less than 1. Kp is less than 1. Matlab, kp less than 1 अगर है, because question में बोल के रखा है कि delta g not positive है, तो अगर delta g not positive होता है, उसका मतलब ये conclusion निकलता है कि kp is less than 1. Now, question में पूछा है कि can beta be equal to 0.7? अगर मैं beta का value 0.7 डालता हूँ, तो clearly you can see that kp is coming out to be greater than 1. That is this expression. So kp greater than 1 आ रहा है, अगर आप beta को 0.7 डालोगे. जबकि हमें ऑलरेडी यहां से पता चला है कि kp should be less than 1, which means that beta cannot be equal to 0.7, because if beta is equal to 0.7, then the value of kp is going to be greater than 1. If beta is equal to 0.7, then the value of kp is going to be greater than 1. जबकि यहां पे ऑलरेडी हमें पता है कि kp is less than 1. So beta cannot be equal to 0.7. Any doubt? So this is the final answer. Beta cannot be equal to 0.7. Okay. Abhi, isko khatam karo, finish it completely. Complete the sum. यहां से चालू करो, फिनिश द सम. हो गया कॉपी करके यहां तक? Done copying till here.
Yes, done copying. ये 16/2 8 हो जाता है एंड दिस I've used mathematics ka identity, that is a minus b into a plus b is equal to a square minus b square. So 2 minus beta into 2 plus beta will be 2 square minus beta square. That is 4 minus beta square. Okay, so ultimately beta cannot be equal to 0.7. That is what we have concluded. Because if beta becomes equal to 0.7, then Kp becomes greater than 1. Kp becomes greater than 1. और हमें यहाँ से पता है कि डेल्टा जी नॉट अगर होता है पॉजिटिव देन Kp हैज टू बी लेस देन 1. Okay, now यहाँ पे important चीज है डेल्टा जी नॉट का जो expression है वो कैसे क्या समझ में आएगा, क्या use करना है उसमें Kp या Kc, उसके लिए ये note डाला है. So if a reaction has gaseous species only or gaseous as well as solid species, then delta G naught is equal to minus RT ln Kp. ये आपको पता होना चाहिए कि कब केपी यूज करना है डेल्टा जी नॉट के एक्सप्रेशन में और कब केसी यूज करना है डेल्टा जी नॉट के फॉर्मूले में. तो अगर रिएक्शन में गैसेस है तो केपी यूज करेंगे. डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन केपी. इस वाले फॉर्मूला में जो के रहेगा वो केपी रहेगा. कब? जब रिएक्शन में गैसेस इन्वॉल्व हो या फिर गैसेस एंड सॉलिड्स दोनों प्रेजेंट हो. तो यहाँ पे डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के पी यूज करना पड़ेगा.
next. If a reaction has aqueous species only or aqueous and solid species, then delta G naught is equal to minus RT ln KC. रिएक्शन में क्या है एक्वस स्पीशीज है या एक्वस एंड सॉलिड है तो फिर डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के सी. राइट डाउन ऑल दिस तो जो फिजिकल स्टेट से ब्रैकेट्स में लिखे हुए हैं वो देख के आपको समझ में आना चाहिए कि क्या यूज करना है. एंड इफ अ रिएक्शन एज गैसियस एज वेल एज एक्वस स्पीशीज देन वी डू नॉट मेक द डिस्टिंक्शन बिटवीन केपी एंड केसी एंड वी सिंपली यूज प्रेशर्स for gases and concentrations for aqueous species. तो उसमें KP या KC नहीं बोलते, उसमें सिर्फ K बोलते हैं. कब K बोलते हैं? जब reaction के अंदर gases भी हो और aqueous species भी हो. And what is delta G naught? It is a standard free energy change for a reaction which would lead to complete conversion of all reactants to products. ये पता होना चाहिए आपको, ये हमारा definition. MCQ में आ सकता है कि which of the following definitions is correct for delta G naught? तो delta G naught का definition क्या है correct वाला? तो वो ये है. It is a standard free energy change for a reaction which would lead to complete conversion. मतलब अगर ऐसा होता कि सबके सब reactants जितने भी present हो उस reaction में completely convert हो जाते products में तो क्या होता delta G? That is nothing but delta G naught. And वो भी standard states में, हर एक species को standard state में मान के अगर हम लोग ये देखें कि complete conversion होने के लिए क्या हो रहा है delta G का value, that is called delta G naught. So delta G naught is the standard free energy change for a reaction which would lead to complete conversion of all reactants initially present at 1 molar and 1 atm to products at 1 molar and 1 atm. This is the complete definition of delta G naught. So ye hai delta G naught. Ki agar aisa hota कि कंप्लीट कन्वर्जन होता, सबके सब रिएक्टेंट्स कन्वर्ट हो जाते प्रोडक्ट्स में, कुछ बचता नहीं स्टैंडर्ड स्टेट्स में, तो उसको बोलते हैं डेल्टा जी नॉट. इट इज अ स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी चेंज फॉर रिएक्शन व्हिच वुड लीड टू कंप्लीट कन्वर्जन ऑफ ऑल रिएक्टेंट्स इनिशियली प्रेजेंट एट 1 molar and 1 atm टू प्रोडक्ट्स एट 1 molar and 1 atm. ये डेफिनेशन होता है डेल्टा जी नॉट का. तो
So now if we see कि डेल्टा जी क्या है फिर, ये तो डेल्टा जी नॉट के बारे में बताया था, तो डेल्टा जी क्या है? डेल्टा जी एक्चुअल वाला है उस वक्त के लिए, इट इज द एक्चुअल फ्री एनर्जी चेंज एट एनी इंस्टेंट कॉरेस्पॉन्डिंग टू द एक्चुअल कॉन्सेंट्रेशंस और पार्शियल प्रेशर्स ऑफ रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स एट अ पर्टिकुलर इंस्टेंट. क्या है वैल्यू जब कॉन्सेंट्रेशन कुछ है स्पीशीज का, तब क्या है वैल्यू डेल्टा जी का, उसको बोलते हैं एक्चुअल फ्री एनर्जी चेंज डेल्टा जी. तो डेल्टा जी नॉट क्या है? डेल्टा जी नॉट स्टैंडर्ड स्टेट्स में है और वो उसके लिए है अगर सबके सब रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, दैट इज कंप्लीट कन्वर्जन ऑफ रिएक्टेंट्स टू प्रोडक्ट्स, उसके लिए वो वैल्यू होता है डेल्टा जी नॉट. और अगर एक्चुअल देखा जाए एट अ पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम, इफ यू वांट टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ चेंज इन गिब्स एनर्जी, उसको बोलते हैं डेल्टा जी. And we know delta G is equal to zero at equilibrium. Delta G is equal to zero for any process at equilibrium. And delta G is equal to delta G naught plus 2.303 RT log Q. ये वाला formula आपको याद रखना पड़ेगा. यहाँ पे Q क्या है? Reaction quotient है. ऑलरेडी हम लोगों ने देखा है एट अ पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम जब देखते हो उसको बोलते हैं रिएक्शन कोशेंट. तो अगर आप कोई रिएक्शन ऐसा देख रहे हो जिसमें गैसेस हो तो यहाँ पे वापस Q इज इक्वल टू क्यू पी हो जाएगा. Q विल बी इक्वल टू क्यू पी इफ द रिएक्शन कंप्राइजेस ऑफ गैसियस स्पीशीज ओनली और सॉलिड्स एज वेल एज गैसेस, तो भी वो क्यू पी लिया जाएगा इस वाले फॉर्मूले में. इस पर्टिकुलर फॉर्मूला में जो Q लिखा है दैट Q विल बी इक्वल टू क्यू पी इफ द रिएक्शन कंप्राइजेस ऑफ ऑल गैसियस स्पीशीज और गैसियस एज वेल एज सॉलिड स्पीशीज. और अगर एक्वस स्पीशीज है तो Q विल बी इक्वल टू क्यू सी. So Q will be equal to QC if the reaction comprises of aqueous species only or solids as well as aqueous species. So this formula you have to learn, that is delta G is equal to delta G naught plus 2.303 RT log Q. इसको कैसे लिख सकते हैं? अगर उसको हम लोग log हटा के ln करेंगे तो क्या होना चाहिए फिर? What should I write here in place of? I mean, if I want to replace log by ln, then what should I write?
यस, लॉग के बदले ln लिखना है तो क्या करना है इसमें? Yes, correct. So delta G is equal to delta G naught plus. अगर 2.303 को हटा दूं मैं तो आर टी एल एन लिखना पड़ेगा, ऐसा हो जाएगा फिर. Both mean the same. Now we know that you look at the sixth वाला formula देखो, delta G is equal to zero at equilibrium. तो अगर मैं यहाँ पे zero डाल दूँ तो क्या होगा? Delta G is equal to delta G naught plus R T ln Q, ऐसा है ना? अब at equilibrium we know that delta G is equal to zero. Also, we know that at equilibrium, reaction coefficient is equal to the equilibrium constant. So Q is equal to K. So यहाँ पे zero डालूँगा. Zero is equal to delta G naught plus RT ln K. तो ये equilibrium के लिए हो जाएगा. और इसको आगे solve करने से ये वाला आता है. Delta G naught is equal to minus RT ln K. अगर मैं लॉग के टर्म्स में लिखना चाहता हूं तो ऐसा हो जाएगा, 2.303 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. ओके, now this is another very important part of the chapter. Many questions are asked based on this. So the heading is Lee Chatelier's principle. Kya bolte hain? Lee Chatelier's principle. Lee Chatelier's principle jo hai ye साइंटिस्ट के नाम पे है. ली शैटलियर्स प्रिंसिपल, व्हाट डज इट मीन? ये क्या बोलता है? अभी ये ऐसा बोलता है कि ली शैटलियर्स प्रिंसिपल में अगर कोई रिएक्शन है जो ऑलरेडी इक्विलिब्रियम पे हो, तो इफ अ रिएक्शन इज एट इक्विलिब्रियम और उस रिएक्शन को मैं डिस्टर्ब करता हूं, जैसे मैं बोल रहा था कि इफ आई इंट्रोड्यूस समथिंग, इफ आई ऐड सम मोल्स ऑफ अ रिएक्टेंट, इफ आई ऐड सम मोल्स ऑफ अ प्रोडक्ट, इफ आई चेंज द प्रेशर, इफ आई चेंज द वॉल्यूम, अगर ऐसा कुछ मैं करता हूं तो फिर रिएक्शन आगे की ओर जाएगा या पीछे की ओर जाएगा, ये देखने के लिए ये ली शैटलियर्स प्रिंसिपल दिया गया था. रिएक्शन आगे की ओर जाएगा या रिएक्शन पीछे की ओर जाएगा, ये देखने के लिए हम लोग बोलते हैं कि ली शैटलियर्स प्रिंसिपल विल हेल्प अस आंसर दिस क्वेश्चन. इफ अ रिएक्शन इज सब्जेक्टेड टू चेंज, देन व्हाट विल हैपन टू द डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन? द नेट डायरेक्शन विल बी टुवर्ड्स द राइट हैंड साइड, दैट इज फॉरवर्ड, और बैकवर्ड, दैट इज टुवर्ड्स लेफ्ट हैंड साइड. इन ऑर्डर टू डिसाइड और असेस द नेट डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट ऑफ अ पर्टिकुलर रिएक्शन आफ्टर द चेंज हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड, वी स्टडी अबाउट ली शैटलियर्स प्रिंसिपल. तो इसका क्या है स्टेटमेंट? ली शैटलियर्स प्रिंसिपल का स्टेटमेंट यही है, इफ अ रिएक्शन एट इक्विलिब्रियम इज सब्जेक्टेड टू अ चेंज,
then the equilibrium shifts in a direction so as to undo the effect of the change. Undo the effect of the change का मतलब क्या? उसको counter करने के लिए या oppose करने के लिए. Counter the effect of change so as to establish equilibrium again. वापस equilibrium achieve करने के लिए क्या किया जाए? बैकवर्ड की ओर मूव किया जाए या फॉरवर्ड की ओर मूव किया जाए, उसको समझने के लिए हम पढ़ते हैं इसके अंदर जो भी चीजें हैं. यानी ली शार्टलिस प्रिंसिपल क्या बोलता है? इफ अ रिएक्शन एट इक्विलिब्रियम इज डिस्टर्ब्ड, देन दैट डिस्टर्बेंस विच हैज बीन क्रिएटेड विल बी अपोज्ड एंड इट विल बी अपोज्ड इन अ मैनर सो एज टू nullify the effect of the change. Nullify the effect का मतलब क्या? जो भी हुआ है उसको आप absorb कर रहे हो, यानी उसको आप neutralize कर रहे हो, उस change को आप हटा रहे हो, उस change को आप counter कर रहे हो. तो उस change को आप counter या balance कैसे कर रहे हो? या तो पीछे मूव कर रहे हो या आप आगे जा रहे हो, यानी या तो रिएक्शन आगे की ओर जाएगा या रिएक्शन पीछे की ओर मूव करेगा. तो वापस वो रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा पीछे और आगे मूव करने के बाद, इसलिए तो वो आगे या पीछे जा रहा है ना, उसको वापस इक्विलिब्रियम पे आना है. सो इन ऑर्डर टू रीएस्टैब्लिश इक्विलिब्रियम द रिएक्शन विल शो सम मूवमेंट आइदर इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन और इन द बैकवर्ड डायरेक्शन. तो वही प्रिंसिपल बोलता है कि इफ अ रिएक्शन एट इक्विलिब्रियम इज सब्जेक्टेड टू अ चेंज देन द इक्विलिब्रियम शिफ्ट्स इन अ डायरेक्शन सो एज टू अंडू द इफेक्ट ऑफ द चेंज in order to establish equilibrium again. This is the statement. So write down the statement. ये तो statement है और फिर हम लोग आगे देखेंगे अभी कि कैसे इसको use करना है, इसके applications क्या क्या है. So write down the statement. अंडू का मतलब क्या है? काउंटर. So this is the exact statement. ओके, क्या क्या चेंजेस किया जा सकते हैं? व्हाट आर द डिफरेंट चेंजेस पॉसिबल? अगर मैं एक रिएक्शन को इक्विलिब्रियम पे डिस्टर्ब करना चाहूं तो मैं डिस्टर्ब कैसे कर सकता हूं उस इक्विलिब्रियम को? तो वो पढ़ने वाले अभी हम लोग. क्या क्या चेंजेस है? फर्स्ट, चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन, दैट इज चेंज इन नंबर ऑफ मोल्स.
मैं अगर एक्स्ट्रा कुछ मोल्स ऐड कर दूं किसी रिएक्टेंट का या किसी प्रोडक्ट का, तो मतलब उस रिएक्टेंट का या प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन चेंज किया मैंने, तो अगर मैंने कॉन्सेंट्रेशन चेंज किया तो फिर क्या होने वाला है, रिएक्शन आगे की ओर जाएगा कि पीछे की ओर जाएगा, वो देखना पड़ेगा। तो वन पॉसिबल चेंज कुड बी चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन। What is that? That is changing the number of moles. Yani I add something or I remove something. Remove का मतलब क्या है? जो already बना है, उसमें से थोड़ा amount मैंने निकाल दिया, तो remove हो गया। तो एक ये हो सकता है कि change in number of moles। दूसरा क्या हो सकता है? Change in pressure हो सकता है। ये एक pressure को change कर दिया equilibrium पे, अभी जो pressure है उसको कम कर दिया या बढ़ा दिया। So change in pressure एक हो सकता है। फिर क्या हो सकता है? चेंज इन वॉल्यूम हो सकता है। मतलब क्या? मैंने एक रिएक्शन को कैरी आउट किया, लेट्स से 5 लीटर वाले कंटेनर के अंदर, 5 लीटर वाले कंटेनर के अंदर कैरी आउट किया और फिर इक्विलिब्रियम अचीव किया उस रिएक्शन ने। ओके, उसी रिएक्शन को मैंने दूसरे दिन 10 लीटर वाले वेसल के अंदर कैरी आउट किया, तो 10 लीटर कर दिया मैंने वॉल्यूम, तो वॉल्यूम मैंने मतलब डबल कर दिया। तो वही रिएक्शन चल तो रहा है, इक्विलिब्रियम तो अचीव करेगा वो, तो अभी वो इक्विलिब्रियम जो अचीव करेगा वो 10 लीटर वाले वेसल के अंदर अचीव करेगा। तो तब क्या होगा, इक्विलिब्रियम पे क्या क्या वैल्यूज आ रहे हैं, ये देखना पड़ेगा। दैट इज नथिंग बट चेंज इन वॉल्यूम ऑफ कंटेनर। चेंज इन टेम्परेचर, ये हो सकता है कि अलग दो टेम्परेचर पे मैं रिएक्शन को कैरी आउट करूं, तो चेंज इन टेम्परेचर से क्या हो रहा है। फिर ये हो सकता है एडिशन ऑफ एन इनर्ट गैस। Inert gas मतलब anything which is not reacting with those species present in the reaction. तो कोई inert gas मैं add कर दूँ, ऐसा gas जो reaction में part नहीं लेगा, तो उसको add करने से क्या हो रहा है reaction पे असर? Equilibrium आगे की ओर जाएगा या पीछे की ओर जाएगा, वो देख सकते हैं। So these are different changes possible which we will be discussing one by one, right? अभी तो बस मैंने आपको ये बताया कि क्या-क्या changes possible है। तो क्या-क्या changes possible है? Yes, tell me, what are the different changes possible? बताओ क्या क्या changes possible? Yes, what are the different changes? क्या क्या changes discuss किए हम लोगों ने? Reaction को disturb करने के लिए क्या क्या कर सकते हैं? First is changing the concentration of any particular species. मतलब number of moles. Next, okay, pressure, volume, then change in volume. Okay. Then change in temperature. Correct. ओके, तो अलग अलग चेंजेस कर सकते हैं हम लोग। एडिशन ऑफ इनर्ट गैस, यस। सो सम ऑफ यू हैव आंसर्ड करेक्टली इन द चैट सेक्शन, फाइन। तो एक एक करके हम लोग चेंज को पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन, that is change in the number of moles, ये पहला वाला part है, first change है जो हम लोग पढ़ रहे हैं। So अगर मानो कोई reaction है, उस reaction में मैंने number of moles of reactant को बढ़ा दिया, if I increase the number of moles of the reactant, then what is going to happen? तो मानो कोई ऐसा reaction है, A plus B giving C, ऐसा कोई reaction है, और मैंने equilibrium पे ज़्यादा A add कर दिया, मतलब जो इक्विलिब्रियम पे था वो तो है, अब मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा ए ऐड कर दिया, तो रिएक्शन क्या होगा? रिएक्शन आगे की ओर जाएगा। अगर मैंने थोड़े एक्स्ट्रा मोल्स ऑफ ए ऐड किए तो रिएक्शन विल स्टार्ट मूविंग इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, मतलब थोड़ा ज्यादा सी बन जाएगा उसके बाद। अब मुझे बताओ क्या होगा इफ आई ऐड सम मोर मोल्स ऑफ बी? ज़्यादा बनेगा,
अगेन इट विल स्टार्ट मूविंग इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन. अब मैंने अगर उल्टा काम किया, अगर मैंने थोड़ा सा ज्यादा सी ऐड कर दिया, देन व्हाट इज गोइंग टू हैपन? बैकवर्ड रिएक्शन हो जाएगा. यस, इफ आई ऐड सम मोर अमाउंट ऑफ द प्रोडक्ट दैट इज सी, देन द नेट रिएक्शन विल अकर इन द बैकवर्ड डायरेक्शन. तो होगा क्या, सी डालने के बाद रिएक्शन बैकवर्ड की ओर जाने की वजह से थोड़ा ज्यादा ए बनेगा और थोड़ा ज्यादा बी बनेगा, यानी ए और बी के कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएंगे. राइट, ए और बी के कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएंगे व्हेन आई ऐड सी. ओके, तो ये हो गया आपका फर्स्ट चेंज. क्या है? चेंजिंग द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स और चेंजिंग द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स. तो वही लिखा है यहाँ पे, इफ द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अ रिएक्टेंट इज इंक्रीज्ड देन द इक्विलिब्रियम शिफ्ट्स फॉरवर्ड, and if the number of moles of a product is increased then the equilibrium shifts backward. aap koi ek yaad rakho to dusra ulta kar sakte ho aap. if you remember for reactant to product ka uska ulta ho jayega. so if the number of moles of a reactant is increased then the equilibrium shifts forward. write down, likh lo ye wala part. Done yahan tak. If the number of moles of a product is increased, then the equilibrium shifts backward.